पिपरई तहसील के अंतर्गत आने वाले ग्राम गरेठी गांव में मोर पक्षी को करंट लगने का मामला सामने आया है। मामला देर रात का है, जब मोर ग्राम गरेठी के 11 केवी लाइन से करंट लगने की वजह से जमीन पर आकर गिरा, जिसको गांव के रिटायर्ड डीएसपी महेंद्र सिंह सोलंकी ने देख गांव के ही राजेंद्र सोलंकी को फोन लगाकर बताया, जिसके बाद मोर का उपचार करवाया गया। फिलहाल मोर अभी सुरक्षित है, लेकिन अभी उड़ने में असमर्थ है।